Shaku Chauhan and I'm working as assistant professor in Smriti College of Pharmaceutical Education, Indore. The subject which we are studying is pharmaceutical jurisprudence, and the new topic which we will going to begin is prevention of cruelty to animal act, which we got in the year 1960. Let's begin with the introduction first, and we will understand what is the objective of having the prevention of cruelty to animals act. Kya reasons the jiski wajah se hame is act ki zarurat padi, aur kuch committees hain, kuch members hain, inka kya role hai, kya importance hai, jiski wajah se jo hai ye governing body ka important part hai. Let's begin firstly with the objective. To restrict any person from forcing, causing, if it is the owner, permitting unnecessary pain or suffering to be inflicted on any animal. What is the objective here is ki kya reason hai jinki wajah se ye banaya gaya. Permitting unnecessary pain means if you are rearing an animal, if you are performing a practical on animal in your institution, agar aap kisi bhi tarike se animal ki contact mein hai, if you are rearing the animal as an owner, or if you are performing practical in any institution, then you have to follow certain guidelines, and the guidelines says that it will begin with the avoidance of unnecessary torture. If you are torturing or giving unnecessary pain to any animal, then it is against the rule of this act. We will study one by one ki what are the kind of bifurcations they were mentioned over here, jisko hume dhyan rakhna hai jab hum kisi bhi animal ke sath apna project ya fir uski rearing wagera karte hain. According to the act, beating, kicking, torture, administer any injuries. Agar aap kisi bhi tarike ka beat karna, animal ko kick karna ya torture karna, kisi bhi tarike ki injurious substance usme feed karwana, agar aap use administer karte in form of injection or liquid orals or anything, matlab in the form of dosage form also or the food, dono case mein aap use torture nahi kar sakte. Cruelly killing, ya fir agar aapko aapke kisi bhi project ya practical ke liye animal को अगर किल करना पड़े, that is सुपरसिटी हम उसे कहते हैं sacrifice of animal, then उस केस में जो है आपको CPCSE की गाइडलाइंस फॉलो करनी है, आप बेवजह किसी एनिमल को ये सारे टॉर्चर जो है वो नहीं कर सकते. इट ऑल्सो अफेक्ट्स टू ओवरलोड, ओवरराइड वर्क ऑन अनफिट एनिमल. इफ द एनिमल इज अनफिट फॉर सर्टेन पर्पस, लाइक इफ यू वॉन्ट टू राइड द एनिमल एंड द एनिमल इज नॉट फिट फॉर दैट, then वो भी आपका टॉर्चर में या ऑफेंस में काउंट होता है. ऑल्सो इंक्लूड द एनिमल फाइटिंग, दैट मीन्स इफ यू आर फॉर रिक्रिएशन पर्पज, लोग क्या करते हैं रिक्रिएशन या एंटरटेनमेंट के लिए एनिमल फाइट्स अरेंज करवाते हैं एंड दे यूज टू मेक मनी फ्रॉम देम. या फिर शूटिंग, आपको पता है कि शिकार करना, शूटिंग ऑफ एनिमल और उनकी बॉडी पार्ट्स को यूज करना, ऑर्गन्स को यूज करना, वो एक तरीके से लोग एंजॉयमेंट एंड रिक्रिएशन के लिए करते हैं, विच इज नॉट एथिकल. ये इन एक्ट के अगेंस्ट आता है, स्पेशली अगर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं ऐसे इंस्टीट्यूशनल एनिमल्स की जो हम अपने किसी ऐसे पर्पज के लिए यूज करते हैं जब हमें कुछ टेस्टिंग्स करनी होती है या फिर कोई कंक्लूजन क्रिएट करना होता है किसी बुल्स फॉर्म के लिए. इन दैट केस इफ एनी ओनर कमिट एन ऑफेंस व्हेन ही और शी फेल टू प्रोवाइड सफिशिएंट फूड, शेल्टर और द ड्रिंक, अगर आपके अंडर एनी
जो है किसी भी एनिमल को बेवजह हर्ट नहीं कर सकते। CPCSEA और IAC टाइप की कमिटीज जो है वो स्ट्रिक्टली गाइडलाइंस फॉलो करती है किसी भी इंस्टीट्यूशन के लिए, किसी भी वर्क परफॉर्मेंस के लिए। और एजेंडा हम देख लेते हैं कि सबसे पहले अगर नंबर है फॉर्मेशन ऑफ द इंस्टीट्यूशनल एनिमल एथिकल कमिटी, EAEC इज अ कमिटी। क्या काम करती है? इट इज ए लोकल बॉडी विच इज अप्रूव बाय CPCSEA। जो इंस्टीट्यूशनल एनिमल एथिकल कमिटी है वो एक लोकल बॉडी है, गवर्निंग बॉडी है। जब हम एनिमल्स की प्रैक्टिकल वगैरह करते हैं उनकी कुछ क्राइटेरिया को उन्होंने डिजाइन करा है ताकि अप्रोप्रिएट जो है आप अपना काम कर सके एंड एनिमल भी जो है एक मतलब सिक्योर तरीके से रहे या फिर उनके लिए जो जो भी गलत प्रैक्टिस उन पर हो रही है वो कंट्रोल रहे। दूसरा, इट अलाउ द एक्सपेरिमेंट्स ऑन स्मॉल एनिमल्स। एज आई एम टेलिंग यू कि लैब स्केल एनिमल्स जो होते हैं मैक्सिमम ये उनके लिए बनाई गई है कि उनका ख्याल रखते हैं कि किस तरीके से उनको आप यूज कर रहे हैं आपके लैब में, प्रॉपर उनको जो शेल्टर कंडीशन प्रोवाइड करना है, प्रॉपर एनवायरमेंटल कंडीशन प्रोटेक्शन जो है, उनका फूड, उनकी ड्रिंक, ये क्या चीजें होती है जो उनकी बेसिक रिक्वायरमेंट है और वो आपको उन्हें प्रोवाइड करनी है, उसके बाद ही लोग अलाउ करते हैं इंस्टीट्यूशन में उनका यूज। देन ग्रुप ऑफ पर्सन कंप्राइज EAEC अप्रूव बाय CPCSEA। अब इनके जो मेंबर्स होते हैं वो आपको CPCSEA कमिटी जो है फिगर आउट करके देती है, जस्ट टू मेक श्योर कि सब टाइप के लोग उसमें इन्वॉल्व हो, फ्रॉम अ वेटरनरी डॉक्टर टू अ केयर पर्सन टू एनी पर्सन हु इज लाइक बायोलॉजिकल साइंटिस्ट और परफॉर्मिंग एन एक्सपेरिमेंट ऑन दैट पर्टिकुलर एनिमल। ये सभी तरीके के लोगों को मिलाकर उन्होंने अप्रूव कमिटी बनाई है जिनके बाद जो है कहते हैं कि IAEC का जो है कॉन्स्टिट्यूशन हुआ है। IAEC इंश्योर्स दैट एक्सपेरिमेंट शुड बी परफॉर्म अंडर सुपरविजन, यानी कि ऐसा नहीं है कि इनमें से कोई भी वहां नहीं है, जैसे कि एक दो ही पर्सन है और आपने जो है आपका पूरा प्रोजेक्ट जो है किसी एनिमल पे करके फिनिश कर दिया, ऐसा नहीं होता। बहुत इंपॉर्टेंट है कि कुछ मेंबर्स का होना जरूरी है। जब आप एक बड़े लेवल पर सपोज आप किसी कंपनी या फॉर्म का पार्ट है और वहां से आप प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट करना चाह रहे हैं और उसमें आप बिना किसी IAEC कमेटी के मेंबर्स के बिना ही आपने जो है एनिमल को बहुत ज्यादा टॉर्चर करा है या फिर उस एनिमल की डेथ हो जाती है तो वो सब सारे जो है इसकी ऑफेंसेस में काउंट होते हैं। देन IAEC कमेटी इंक्लूड्स, अब वो कौन से लोग हैं जिन्हें जो CPCSEA है उन्हें कंस्टिट्यूट करके दिया है, तो इसमें होना चाहिए सबसे पहले अब बायोलॉजिकल साइंटिस्ट। बाय अ बायोलॉजिकल साइंटिस्ट, क्योंकि बायोलॉजिकल साइंटिस्ट जो है आपको हेल्प आउट कर सकते हैं कि किस तरीके से एनिमल को जो है प्रैक्टिकल के लिए यूज करना है वो इस वजह से। देन टू साइंटिस्ट फ्रॉम डिफरेंट बायोलॉजिकल डिसिप्लिन, यानी कि जो अलग अलग डिसिप्लिन के रहेंगे वो आपको उसे यूजेज की एंड अगर कोई प्रॉब्लम आती है किसी पर्टिकुलर ऑर्गन में अगर हम मेडिसिन वगैरह इनकॉर्पोरेट करते हैं तो ये आपको हेल्प कर सकते हैं। देन अ वेटरनेरियन इन्वॉल्व इन केयर ऑफ एनिमल्स, ऑब्वियसली हमें एक वेटरनेरियन की जरूरत पड़ेगी जब अगर हम एनिमल्स की बात कर रहे हैं तो। अ साइंटिस्ट इन चार्ज ऑफ एनिमल फैसिलिटी, जो कि एनिमल फैसिलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल हो पर्टिकुलर फर्म में, इंस्टीट्यूशन में या वेरेवर जो कि आपका प्लेस है वहां पर। अ साइंटिस्ट फ्रॉम आउटसाइड ऑफ द इंस्टीट्यूशन, एक वो साइंटिस्ट जो कि आपके इंस्टीट्यूशन का ना हो ताकि कोई भी ऐसे पैनल ओपिनियन पास ना कर पाए वो जो है इसलिए है। अ नॉन साइंटिफिक सोशली अवेयर मेंबर, जस्ट टू मेंटेन द सोशल पार्ट अलोंग विद द प्रैक्टिकल पार्ट। देन अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ CPCSEA, CPCSEA की रिप्रेजेंटेटिव जो कि ऑथेंटिकली जो है एनिमल्स के साथ आपकी जितनी भी डीलिंग है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। देन अ स्पेशलिस्ट कोऑपरेटिंग केस ऑफ रिव्यूइंग स्पेशल प्रोजेक्ट, अगर कुछ स्पेशल प्रोजेक्ट है जिसमें ज्यादा नंबर ऑफ एनिमल्स का यूज होता है या कुछ ज्यादा सीवियर ड्रग्स को आप इस्तेमाल कर सकते हैं, माइट बी देयर इज चांस कि एनिमल जो है उसकी डेथ हो जाए, तो ऐसे केस में आपको इनकी जरूरत पड़ती है ताकि